सो हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। तो आज सुबह हम लोग मैं और मेरे साथी लोग सब मॉर्निंग वॉक पे निकल आए। और ये विंटर सीजन है तो मॉर्निंग वॉक करने का जो मज़ा है वो सभी जानते हैं। तो इसलिए हम लोग मॉर्निंग वॉक पे आ गए। तो मॉर्निंग वॉक पे आने के बाद हम लोग देखे कि कुछ लोग यहाँ पे फिशिंग कर रहे थे। तो फिशिंग का वीडियो में देखा, मैं फिशिंग का वीडियो कर लिया। तो ये कैसे लगा आपको? बहुत अच्छा लगेगा, ज़रूर कमेंट करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। थैंक यू।